सब्सक्राइब करें बीइंग फूडी चैनल को और बेल आइकन को दबाइए मेरी वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फूडीज, कैसे हो आप सब। आपका फिर से स्वागत है आपके बीइंग फूडी चैनल में। और आज का चैलेंज है वेज पॉप्स। मेरे पास 4 है और अर्चित के पास 4 है। टोटल 8 वेज पॉप्स है और जो इसे जल्दी फिनिश करेगा वो इस चैलेंज का विजेता। और वेज पॉप दिखने में तो छोटे हैं लेकिन ऐसे में थिकनेस बहुत बड़ी है। तो अभी देखते हैं कि ये चैलेंज कौन जीतता है। आपको अर्चित का इंट्रो करा दूं। अर्चित मुझे एक शादी में मिला था। अर्चित ने मुझे बोला था कि मैं आपका चैनल देखता हूँ तो मुझे भी आपके साथ वीडियो में एक चैलेंज करना है। तो मैंने अर्चित को नंबर दिया। अर्चित का फ़ोन आया था कि आज एक चैलेंज करते हैं वेज पफ का। तो आज वेज पफ का चैलेंज अर्चित के लिए। तो अभी चैलेंज स्टार्ट करते हैं हम लोग। इन 3, 2, 1 गो। दोस्तों, आज के चैलेंज का विजेता हूँ मैं। अर्चित नहीं खा पाया, सिर्फ थोड़े से रह गया अर्चित। मैंने पूरे चारों खत्म कर दिए। तो ऐसे ही आप सबका प्यार बनाए रखिए। चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। और कमेंट में बताएं आपको वीडियो कैसा लगा। और अर्चित के जितने भी दोस्त हैं आप सबकी कमेंट ज़रूरी है। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए वीडियो को। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, थैंक यू। मज़ा थोड़ा बॉटल ही दे दिया। दिख रहा है सर थोड़ा।